ये जी माशाल्लाह हमारी 4 किलोवाट एम टाइप 6015 मॉडल कस्टमर की लोकेशन पे पहुंच गई है। आज इंशाल्लाह इसको उतारेंगे। ये अभी हम लोग पीछे नीचे से निकाल रहे हैं बाहर इसको 1 बाई 1 करके। 6 मीटर लंबी मशीन है और काफ़ी मुश्किल हो रहा है निकालना ना इसको। चार किलोवाट रेकस और 6015 मॉडल है ये। 6 मीटर लेंथ है और 1.5 मीटर इसकी विड्थ है रोटरी के साथ, ठीक है। और ये चिल्लर है, आप अभी ये देख लो। ये यहाँ भी हमने CWFL 6000 वाला इधर भी भेजा हुआ है, ठीक है। ये देखें आप, ठीक है। ऊपर ये जो मॉडल है ना CWFL 600EN, ये डिसाइड करता है कि ये 4 किलोवाट का है 6 किलोवाट का है, ठीक है। और इसके साथ ये स्टेबलाइजर है, ये देखें आप, ये बड़ा स्टेबलाइजर। ये स्टेबलाइजर की भी आप देख लें, ये कंपनी है जूटा इलेक्ट्रिक के नाम से ना, ठीक है। और ये रेकस हो गया। इसका कंट्रोल पैनल ये देखें, इसके साथ 2 एग्जॉस्ट क्या ये पैनल है इसका। ये बैक साइड से बंद है, लेकिन इधर भी कंप्यूटर और दूसरी चीज़ें हैं। फिर इसके साथ ये देखें, ये चिल्लर भी है। ले जी माशाल्लाह।
जी माशाल्लाह आज टेस्टिंग की है। लेदर सोर्स अल्हम्दुलिल्लाह सब फिट फाट है। ये अपना चिल्लर है। इंशाल्लाह बाकी अब सफाई वगैरह होगी तो एक लुक निकल आएगी। चाहिए थी उन्हें ना ये आप देख सकते हैं सारी चीज़ें। और अभी माशाल्लाह कस्टमर के पास पहली जॉब भी आ गई है। ये है 14 mm की शीट है। ठीक है, ये अभी बस कटिंग स्टार्ट करनी है सेटिंग वगैरह करके। ऐसी लीड बाहर काटने का ना करें। स्टार्ट जिमें ये माशाल्लाह मशीन हमारी 14 mm पे कटिंग कर रही है। अभी कस्टमर की जॉब लगाई है। ये फ्लेम आप देख लें कैसे खूबसूरत फ्लेम आ रहे हैं। ये हमारे जुनेद साहब हैं, चाइनीज़ इंजीनियर है, बाकी ऑनर है और एक कस्टमर है। लेज़र सोर्स और चिलर दोनों माशाल्लाह बेहतरीन ज़बरदस्त परफॉर्मेंस पे चल रहे हैं। अब यही फ़र्क है सेनफिंग से मशीन लेने का और बाकी ब्रांड से कि अभी देखें माशाल्लाह हमने इंस्टॉलेशन की है और उसके साथ ही कस्टमर की जॉब आई है और लगवाई है, चलाई है। ठीक है, ट्रेनिंग बेहतरीन। ये 14 mm की कटिंग हो रही है। ठीक है, और ये माशाल्लाह आप सफाई देख सकते हैं। नहीं
देखो ये बेहतरीन है, देखो है, चलिए अलाइनमेंट करके चलाई है।